अरे अरे, ये मैं आज कहाँ जा रही हूँ? बताती हूँ वेट। तो मैं जा रही हूँ अपनी रेन लिली से मिलने, जिसमें फ्लावर आ रहे हैं। देखिए कितने प्यारे फ्लावर आ रहे हैं। वैसे तो रेन लिली रेनी सीजन में ही फ्लोरिंग करती है, बट देखिए अभी नवंबर में कर रही है। तो किस किस क्या फ्लावरिंग कर रही है, तो प्लीज़ आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि ओनली मेरे यहाँ फ्लावरिंग कर रही है, आपके यहाँ भी कर रही है।